हाँ तो दोस्तों, जैसे ही कोरोना की फर्स्ट और सेकंड लहर के अंदर हमने जो एक इम्यूनिटी बूस्टर बनाया था, जिससे कि जो भी रोग हो रहे थे वो अप्रोक्सीमेटली आधे हो जा रहे थे, और किसी भी पर्सन का जो ऑक्सीजन लेवल है वो 90 से नीचे नहीं गया था, 92 93 के आसपास रहा था। जितने भी हमने डायरेक्ट और इनडायरेक्टली तौर पर जो इम्यूनिटी बूस्टर पहुंचाया था। अब H3N2 में भी हमने ये, इस वायरस में भी बहुत सारे लोगों को ये बूस्टर बना के दिया है। हर किसी के ऊपर, और यही रोग नहीं, जितने भी रोग या जिसको भी बार बार एलर्जी, खांसी, जुकाम, सर्दी, अस्थमा और भी एक स्किन रोग या कैसा भी डिसीज जो बार बार हो रहा है, उसके रिगार्डिंग हमने ये बूस्टर अभी जो फिर से रेडी किया है। ये बूस्टर अभी हमारे पास अवेलेबल है। आप में से जो भी पर्सन इस बूस्टर को यूज़ करना चाहता है तो वो ये बूस्टर ले सकता है। आपको जो भी रोग होता है उसकी टेंडेंसी डायरेक्ट 50% हो जाएगी। और एलोपैथिक मेडिसिन जो भी लोग खा रहे हैं ना, उनको अगर एक टैबलेट जितना इफ़ेक्ट करती थी, वही इफ़ेक्ट उनको आधी टैबलेट करने लग जाती है। ये मैंने सिर्फ और सिर्फ 5 से 7 दिन लोगों को देकर ये ट्रायल किया है। ये बहुत छोटी सी बोतल, सिर्फ 150 रुपीज़, 150 रुपये में इतना अच्छा बूस्टर बन जाता है कि आपकी इम्यूनिटी इससे बढ़ जाती है। बाकी इम्यूनिटी तो कोई ऐसा बहुत ही छोटा काम नहीं है, बट ये बूस्टर लेने के बाद में काफ़ी सारा चेंजमेंट आ जाता है बॉडी के अंदर। बाकी वो मेंटेन करके रखना, बनाए रखना, वो अलग बात है। तो अभी जो भी पर्सन इस बूस्टर को यूज़ करना चाहता है वो संपर्क कर सकता है, और नंबर और जो ये सब आपको मेरे साइट पे मिल जाएंगे। थैंक यू। जय हिंद।